जी असल वरम् वा हफि नसल्ला साहब के इस पेश से मतलब बिलखसूस कश्मोर में जो आप लोगों ने जदोजहद की है बिलखसूस मतरम्रबी हजरत आफि नसल्ल साहब ने जो मेहनत जदोजहद और तमाम दोस्त अहबाब ने जो मेहनत की है उसमें हमें कामयाबी भी मिली है मैं तमाम दोस्तों को बुज़ुर्गों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और बहुत सी जगह हम हार गए हैं बल्कि बहुत सही जगह पर हम हार गए हैं कोई मसला नहीं है मगर जो जदोजहदारकान ने अपर सिंध के अंदर की है उस पर बड़ी दिली खुशी हुई है और यानी आप लोगों की वो जदोजहद देख कर दिल खुश होता था कि आप लोगों ने अपर सिंध के अंदर जमत इस्लामी को अलहदुल्ल मतारफ़ कराने में और उसको आगे बढ़ाने में एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है देखें वैसे तो हमारे बुज़ुर्ग मौजूद हैं इन शी बहुत सारी बातें मुबारकबाद की भी करेंगे और इन शाफ़ी शोकों पर मुबारकबाद दी भी उन्होंने मगर हकीकत ये है कि वजाईदिल्ला हक का जहादी व जादुलफिला जो जो थी ये सिर्फ़ अल्लाह के लिए थी फील फिल, फिल्ला और इसमें जाहिर के पैसे के मुकाबले में दौस के मुकाबले में धाँधली के मुकाबले में पुजारों के मुकाबले में और गरीब कर्कनान और पैदल का मुकाबला जो था वो इन बड़े भोतारों से था आप लोगों का तो उसके बावजूद ही कामयाबी मिलना जमात इस्लामी को एक जगह पर लेकर आना उसके नाम को ऊँचा करना और ये सारी की सारी जो जो के दिन के ग़लबे के लिए कर रहे हैं अलहमदिल्ला हाफिज़ साहब ने अपनी तमाम तकरीर को कि वो इलेक्शन से मुतल थी उसमें सूद पर भी बात की है निज़ाम इस्लाम की भी बात की है म के ख़िलाफ़ भी बात की है महंगाई के खिलाफ भी बात की है तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो वो थी कि जो हमारा मकसद है जो लोगों तक बात को पहुँचाना है और ये हमारे अकाबरीन ने और बिलखसूस हाफि साहब ने बहुत मेहनत जद कर कर ये काम किया मुसलसल जो है आप उस इलाके में रहे और आपने मेहनत की और अल्लाह ताला ने कामयाबी दी जिन इलाकों में हमें कामयाबी नहीं मिली है वहाँ पर इनशा तल जो दोस्त हैं उनकी भी वो कोशिश रायगा नहीं जाएंगी बल्कि वो तो हमारे लिए बड़ा कीमती असास हैं इनशा जन अल्लाह ताली क्या के दिन के अंदर इनशा हमारे वो मीज़ान मीज़ान के अंदर तोली जाएंगी तो हमारी तो कोई हमारा तो कोई काम नाकामी वाला है ही नहीं तो हम तो हर हाल में कामयाब हैं कामयाब हो गए तो अलहदुल्ल और अगर हमने शिकस्त आई है तो ये भी हमने शिकस्त जो है वो अल्लाह के दिन की जद्दोजहद के लिए की है तो लिहाजा अजर तो हर जगह हर हर जगह और हर दफा मौजूद है इसलिए अब हमारी कमी कोताही के ऊपर नज़र होनी चाहिए कहाँ कहाँ हमने हमसे गलतियाँ हुई हैं कोताही हुई है इस सिलेक्शन के दौरान अगर हमने लोगों के साथ कुछ तलख तलामी हो गई है हमें उनसे मादत करनी चाहिए माफ़ी तलब करनी चाहिए उनसे मिलना चाहिए जहाँ हम अब तक नहीं पहुँच सके वहाँ पर हमें पहुँचना चाहिए इन शह अजीज और उनसे मुलाकातें करें जमात का लिटरेचर पढ़ाएं लोगों को जमात स्लमी उस वक्त तक लोगों की समझ में आ ही नहीं सकती मैं आपके अभी महतरा मोहम्मद डॉक्टर मोहम्मद मुँद अली मोहम्मदी के पेश के ऊपर देख रहा था कि अलाब्शतनीो साहब जो थे मरू रमतल तबारक वाल की कबल को पर था। कि किस तरीके से अल्लाह तबारक व ताल उनको हिदायत से नवाजा कि रस्ते में पड़ा हुआ हक जी गवाही का पम्फरेट जो था जब उन्होंने पढ़ा और किस काम के लिए निकले थे अल्लाह ताला ने कहाँ पर जो है वो हिदायत का जो है ना वो रास्ता उनके लिए मुतन कर दिया तो ये सब अल्लाह के अख्तियार के अंदर है हमारा काम तो लोगों के दिलों पर दस्तक देनी है और दिलों को फेरने वाला तो मेरे मौला है मेरा मालिक है परवरदिगार है इन शजीज़ वैसे तो हमारे हाफिज़ साहब नाराज़ होते हैं कि आप सिंधी में बात किया करें मगरि में चारि तक में मतमेनर दोस्तो तक ज़रा ज़बान में पहुचऊं ताकी मुंहिंजे बि कहने में आसानी रहे थी बाक़ी तमामु दोस्त आहिनि त ख़ुशि थी आहे इनशाह अज़ीज़ दोस्तनि सां मुलाक़ात बि थींदी ऐं नाफ़ सां फ़ारिक़ाची में शुरू थी विया आहियूं त انشاءاللہ मुहिम शुरू مہم شروع کرے چلی कराची کراچی میں بھی جو आहे سو इहो मार्को شروع थियण वारो आहे तमामु दोस्तनि सां गुज़ारिश आहे त असांखे बि दुआनि में यादि रखंदा जीअं असां तमामु दोस्तनि खे दुआनि में यादि बि रखियो आहे हुननि जी जदोजहद खे असां सलाम बि पेश करियूं था साईं महिरबानी अल अला तुबारक ताला असांजी हिन तमामु काफ़ियुनि ख़ुशिनि खे पंहिंजी बारगाह में क़बूल फरमाए अलकुम वरमत अल वबरकातो शौक़ुर मुजाहिद